एलिफेंट जोक्स इन हिंदी, एवरीडे सिनारियोस, एब्सर्डिटी। हाथी कंप्यूटर का इस्तेमाल क्यों नहीं करते? क्योंकि वे माउस से डरते हैं। हाथी के बच्चे ने अपने जन्मदिन पर क्या मांगा? उपहारों से भरा एक ट्रंक। जब हाथी आपके सोफे पर बैठता है तो क्या होता है? आपको एक नया सोफा लेना पड़ता है। वह कौन सी चीज है जो हमेशा नीचे जाती है लेकिन कभी ऊपर नहीं आती? लिफ्ट में हाथी। हाथी हमेशा टूटे फूटे क्यों रहते हैं? क्योंकि वे बहुत कम पैसों पर काम करते हैं।